दोस्तों, क्या आप इलेक्ट्रॉनिक और मोबाइल रिपेयरिंग रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल में आइए। बहुत सारे वीडियो है, तुमको मिल जाएगा। मैं जो बॉक्स को अनबॉक्सिंग किया है, इसके अंदर ज़्यादा सामान नहीं था। MCPCB है, बैटरी है, स्विच, ग्लू, 2 तरीके से टेप मिलता है और मल्टी कलर LED लाइट और स्क्रू ड्राइवर, जिग टाइट, चार्जर, USB टाइप सी पिन, LED टेस्टर, सोल्डिंग आयरन पंप। हमारे चैनल में जितने भी इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग होता है उसका वीडियो अपलोड किया जाता है। तुम दिए गए नंबर में कांटेक्ट कर सकते हो। तुम भी रिपेयरिंग करने के लिए भेज सकते हो, व्हाट्सएप के अंदर कांटेक्ट करके भेज सकती हो। ओके फ्रेंड्स।